नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल मेडिसिन ज्ञान पे। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको ज़रूर करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे मेरी नई वीडियोस के बारे में। दोस्तों, आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे टैबलेट सेफ्टम 500 mg के बारे में, जो कि मुख्य रूप से विटामिन सी की कमी को पूरा करने के लिए उपयोग की जाती है। यह शरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत करने, त्वचा की सेहत, ज़ख्मों को ठीक करने के लिए और एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी कार्य करती है। यह सर्दी, खांसी और अन्य संक्रमणों के उपचार में भी सहायक हो जाती है। दोस्तों, अब आइए जानते हैं क्या सावधानियां हमें अपनानी चाहिए इस दवा को इस्तेमाल करते वक्त। यदि आपको विटामिन सी से एलर्जी है तो सेप्टम 500 mg का सेवन ना करें। गर्भवती महिलाओं को और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को डॉक्टर के परामर्श के बाद ही यह दवा उपयोग करनी है। यह दवा किसी अन्य विटामिन सी सप्लीमेंट के साथ मिलाकर नहीं देनी चाहिए, क्योंकि इससे ओवरडोज हो सकती है। दोस्तों, डॉक्टर से परामर्श के बिना लंबी अवधि के लिए इस दवा का सेवन बिल्कुल भी ना करें। यदि आपको किडनी की समस्या है या आंतों की कोई समस्या है तो इस टैबलेट का सेवन करते वक्त सावधानी ज़रूर बरतें। अब आइए दोस्तों आगे चलते हैं, जानते हैं इस दवा के क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। इस दवा को लेने से कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि पेट में दर्द या अपच, दस्त हो जाना, सिर का दर्द होना, मतली, त्वचा पर रैशेस हो जाना, यह सब सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स हैं। लेकिन अगर यह गंभीर रूप ले लेते हैं तो आपको डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करना है। कई पेशेंट्स में सांस लेने में भी कठिनाई देखी गई है, तो ऐसे सिचुएशन में आपको डॉक्टर के पास तुरंत ही जाना है। दोस्तों, अब इसके सब्स्टिट्यूट्स की बात करें तो उनमें शामिल हैं रेडॉक्सोन 500, लिम्सी 500, सीविट 500 और विटामिन सी 500। दोस्तों, जैसे मैं हर वीडियो में आपको सतर्क करती हूँ, कोई भी दवा या उसका सब्स्टिट्यूट आपने खुद से नहीं चालू करना है। आपको डॉक्टर की प्रेस्क्रिप्शन पे लिखवा के ही कोई भी दवा चालू करनी है। दाम के बारे में बात करें तो यह 20 से 40 रुपये के बीच में इसकी कीमत हो सकती है। यह भिन्न होती है अलग अलग केमिस्ट और स्थान के अनुसार एवं ब्रांड के अनुसार इसकी कीमत वेरी करती है, यानी कि भिन्न होती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मैंने कुछ नॉलेज दी होगी इस दवा के बारे में। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स भी आप लिख सकते हैं। दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, यह बहुत ज़रूरी हो जाता है अगर आपको रोज़ाना नोटिफिकेशन चाहिए मेरी नई वीडियोस के बारे में। तो आपसे मुलाकात करूँगी मैं अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और अपनी दवा को डोज और टाइम के हिसाब से ज़रूर लीजिए। नमस्कार।